Why is my hearing aid whistling? हमारे hearing aid में सीटियां क्यों बजती हैं? नमस्कार, मैं MC माथुर रेडियोज लखनऊ से फिर आपके सामने प्रस्तुत हूँ। मैं अपने व्यूअर से माफ़ी मांगता हूँ कि मैं काफ़ी समय से ऑफ स्क्रीन रहा, कुछ अपने पर्सनल रीजंस की वजह से, लेकिन मुझे पता है कि जो मेरी नॉलेज है वो मुझे आपसे शेयर करनी है। हमारे हेयरिंग एड में सीटियां क्यों बजती हैं? 7 ऐसे पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर मैं डिस्कस करूंगा। लेट्स स्टार्ट विद द वेरी फर्स्ट वन, दैट इज इम्प्रॉपर फिटिंग। हम लोग बहुत बार हेयरिंग एड जो है वो बगैर टेस्टिंग के लगाना शुरू कर देते हैं। मुझे लगता है सबसे पहला काम जो हमें करना चाहिए वो कान की प्रॉपर टेस्टिंग, किसी भी ENT और ऑडियोलॉजिस्ट से मिलके कान की प्रॉपर टेस्टिंग होनी चाहिए, कान की हाइजीन मेंटेन होनी चाहिए और उसके बाद हम लोग हेयरिंग एड इवैल्यूएशन के लिए जाना चाहिए। और जब हम प्रॉपर हेयरिंग एड लगाएंगे तो हमें प्रॉपर एम्प्लीफिकेशन मिलेगा, ना कि नॉइज। तो मुझे लगता है कि प्रॉपर फिटिंग सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, जिसकी वजह से आपको ये विस्लिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी। दूसरा पॉइंट, ओवर एम्प्लीफिकेशन। बहुत सारे hearing aids आते हैं, variety of hearing aids are available. You can choose any of them, but it needs to be programmed properly as per your hearing loss. Adequate amplification is required. Neither low amplification nor high amplification is important. आपके लिए ज़रूरी है जितना आपका कान का डैमेज है उतना ही आवाज़ को हम बढ़ा के ला सकें, ताकि आपको प्रॉपर आवाज़ सुनाई दे और बातें समझ में आए। फीडबैक मैनेजमेंट, ये एक तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको हम लोग मिस कर जाते हैं कभी कभी। हमारे जितने भी कंपनी के सॉफ्टवेयर्स हैं, जितने डिजिटल हियरिंग एड्स आते हैं, उनको हम लोग एक सिस्टम के थ्रू प्रोग्राम करते हैं। उस सिस्टम में एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है जिसको हम लोग कहते हैं फीडबैक मैनेजमेंट। बेसिकली ये 2 काम करता है। एक तो मशीन कुछ हम लोग आपके कान में फिट करके और जब फीडबैक मैनेजमेंट करते हैं तो ये 2 चीज़ों का मेजरमेंट करता है। एक तो जो ये अपनी आवाज़ एम्पलीफाई करता है, वो कहीं से अगर लीक होके बाहर आ रही है तो वो उसको कंट्रोल करने का सिस्टम अपना प्रॉपर करता है। दूसरा, जो हम कान में रिजोनेंस हमें मिलता है, हमारे ईयर ड्रम और हमारे ईयर टिप के बीच में जो एयर गैप होता है, वो कभी कभी हमें रिजोनेंस क्रिएट करता है। उसको मेजर करने के लिए हमारा ये फीडबैक सिस्टम बहुत इफेक्टिवली काम करता है। दूसरा, जो हमारे कान में रिजोनेंस होता है उसको मैनेज करने के लिए ये फीडबैक मैनेजमेंट काम करता है। हमारे कान के पर्दे और ईयर टिप के बीच में जो एयर गैप होता है उसको क्रॉस चेक करने के लिए, उसका रिजोनेंस ख़त्म करने के लिए, ज़ीरो करने के लिए ये फीडबैक मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। और उसी की वजह से कहीं ना कहीं हमको हेवीनेस महसूस होती है, कान में गूंज महसूस होती है, और उसको अगर हम प्रॉपरली मैनेज कर लें तो ये जो हमारा विस्लिंग और फीडबैक आता है ये कहीं ना कहीं ख़त्म किया जा सकता है, विच इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चौथा पॉइंट, जो हमारे कान में वैक्स एक्यूमुलेशन होता है उसको भी हमें क्रॉस चेक करते रहना चाहिए और उसको प्रॉपरली डॉक्टर से, ENT स्पेशलिस्ट से उसको क्लीन कराना चाहिए, ताकि हमारे कान में एक्सेस वैक्स ना एक्यूमुलेट हो और उसकी एक्यूमुलेशन की वजह से ये फीडबैक आना शुरू हो जाता है। हमारी फिटिंग कितनी भी अच्छी हो, हमने काम कितना भी अच्छा किया हो, लेकिन अगर अंदर वैक्स ने एक वॉल बना रखी है तो उससे आवाज़ रिबाउंड होके बाहर आती है, जिसकी वजह से हमें अपने ही कान में विस्लिंग सीटी की आवाज़ें सुनाई देती हैं। तो कान की क्लीनिंग, हाइजीन बहुत इम्पॉर्टेंट है। कोलैप्स्ड ईयर कैनाल्स, हमारे बहुत सारे ऐसे बुजुर्ग हैं जिनको मैं कह सकता हूँ उम्र के हिसाब से उनके कान नीचे की तरफ कोलैप्स कर जाते हैं। प्रैक्टिकली हमारा कैनाल स्ट्रेट तो होता नहीं, लेकिन फिर भी अगर हम उसको यूँ सीधा करके देखेंगे तो हमें कैनाल अपना पूरा स्ट्रेट अंदर तक दिखाई देता है। लेकिन विद द एज हमारी ये जॉ की जो मसल्स हैं ये धीरे धीरे वीक होने लगती हैं, जिसकी वजह से ये कान नीचे की तरफ कोलैप्स कर जाते हैं। आई थिंक इसकी वजह से भी कभी कभी हमारी फिटिंग प्रॉपर नहीं होती। उसके लिए हमें फिर कान का इम्प्रेशन लेके प्रॉपर ईयर मोल्ड बनाना चाहिए और उस ईयर मोल्ड से हम इस फीडबैक को ख़त्म कर सकते हैं।
मेरे हिसाब से ये सारे मेजर्स एट द टाइम ऑफ फिटिंग हमें क्रॉस चेक करने चाहिए और उसी के बेसिस के ऊपर हम अपनी फिटिंग को प्रॉपर बना सकते हैं और आपको फीडबैक से बचा सकते हैं, विस्लिंग से बचा सकते हैं। माइंड यू, मैं हमेशा ये बात कहता हूँ, अगर हमने अपना काम ईमानदारी से किया है तो आपको दिक्कत नहीं होने देंगे। मोस्ट इम्पॉर्टेंट टिप साइज। ईयर टिप्स नॉर्मली एक डेफिनेट साइजेस के आते हैं और ऑपरेटेड ईयर में वो प्रॉपरली फिट नहीं होते, जिसकी वजह से फीडबैक आता है। और ख़ास तौर से ऑपरेटेड ईयर, बहुत सारे हमारे पास पेशेंट्स आते हैं जिनके कान का ऑपरेशन हुआ होता है। ड्यूरिंग दी ऑपरेशन डॉक्टर्स कैनाल के थ्रू ही जाके ऑपरेट करते हैं या कान को खोल दिया और फिर उसके बाद उन्होंने अपना काम किया। उस चक्कर में कहीं ना कहीं अंदर एक कैविटी सी क्रिएट हो जाती है, जिसको प्रॉपरली चेक करके मोल्ड बनाने की हमें आवश्यकता पड़ती है। तो उन केसेस में प्रॉपर ईयर मोल्ड प्रॉपर इम्प्रेशन के साथ ही लगाना चाहिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको मैं आपसे डिस्कस करना चाहता था। थैंक यू सो मच। आप चाहें तो हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं, माथुर हियरिंग केयर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं लखनऊ बेस्ड हूँ। और भी कोई प्रॉब्लम्स हो तो हमारी वेबसाइट के थ्रू आप हमारे पास आ सकते हैं। नमस्कार।